जो दरवेशाना ज़िंदगी का तरीक़ा होता है जो फकीराना ज़िंदगी का तरीक़ा होता है और असल में ये नबी करीम अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी ही की पैरवी होती है बाबा जी हजूर फौज में मुलाजिम थे कोर कमांडर के दस्तरास्त थे रुड़की कैंट के अंदर 1945 जून 1945 में वहाँ से इस्तीफ़ा दे दिया फ़कीराना ज़िंदगी का फ़ैसला कर लिया वहां से पहुंचे इस्तीफ़ा देने के बाद ये फैसला करने के बाद कि अब आइंदा से ये जिंदगी इस तरह नहीं गुजारनी किसी और तरीके से गुजारने क़रत साफर साहब के मजार पर चले गए कलील शरीफ में वहां जाके तीन काम करने का अहद किया एक ये कि अपनी बाकी मानदा जिंदगी अल्लाह की याद में गुजारूंगा नंबर दो अल्लाह तबारक व तआला के दीन इस्लाम की दावत तबलीग में गुजारूंगा नंबर तीन अल्लाह की मखलूक की बेलौस खिदमत में गुजारूंगा नीज ये वादा भी किया कि जिस दुनिया को मैं आज छोड़कर इधर आया हूं इसकी किसी भी चीज को जीते जी आंख भर कर आंख उठाकर नहीं देखू दुनिया के किसी कोने में कोई माल जमा नहीं करूंगा कोई जायदाद नहीं बनाऊंगा जब आपने चौतीस तैंतीस चौंतीस साल के बाद दारुल हिकमत की बुनियाद रखी तो वहाँ हाज़रीन से खिताब करते हुए फरमाया कि मैंने वहाँ एक वादा किया था आज तैतीस साल गुजर गए एक तिहाई सदी मुझ पर गुजर गई मैं जिस हाल में इस बाजार दुनिया में दाखिल हुआ था अल्लाह का शुक्र है कि आज तक उसी हाल में इसके बाद जब आप उन्नीस सौ सत्तानवे की जनवरी में इस दुनिया से गए हैं तो पचास साल से भी ज्यादा हो चुके थे आपको इस अंदाज में जिंदगी गुजारते हुए यह निसफ सदी का किस्सा है दो चार बरस की बात नहीं थोड़ा सा अरसा तो इंसान किसी इस तरह के वादे पर पूरा उतर सकता है या उसे निभा सकता है नसफ सदी तक और तादमे आखिर इस किस्म के वादे को निभाना जने कने का काम नहीं है ये तो ऊंचे लोगों का काम है अज़म का काम है एहले हिम्मत का काम है अल्लाह वालों का काम है और अल्लाह की पूरी तौफीक के बगैर ऐसा कुछ मुमकिन ही नहीं होता जिंदगी के अंदर आपके पास बड़ी बड़ी पेशकशें भी आई हैं आपने बड़ी बड़ी पेशकशों को भी मुस्तरद किया है कबूल नहीं किया है लेकिन जब आप दुनिया से गए हैं दुनिया के किसी कोने में आपकी जायदाद नहीं थी किसी बैंक में आपका कोई बैलेंस नहीं था लेकिन तबलीग का काम भरपूर तरीके से जारी रहा महफिल ज़िक्र यानी ज़िक्र लाई का काम भरपूर तरीके से जारी रहा मखलूक की बेलौस खिदमत का काम कमाल दर्जे पे जारी रहा अभी जो हमारा कैंप कल ख़त्म हो रहा है और जाहिर है वहाँ जाने वाले तमाम मरीजों के ऑपरेशन का असूल क्या है कि मशवरा मुफ्त इलाज मुफ्त दवाई मुफ्त खाना वहाँ से मिलता है रिहाइश वहाँ से फ्री मिलती है मरीज़ को भी और उसके तीमारदार को भी ये अल्लाह के महलूक की बेलौस खिदमत का बहुत बड़ा नमूना फ्री आई कैंप की शक्ल में एक मार्च के अंदर ये कैंप लगाया जाता है एक महीना के लिए और एक महीने के लिए ये कैंप अक्तूबर के अंदर लगाया जाता है ये हस्पताल नहीं है ये आई कैम्प है लेकिन आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इसी आई कैंप के अंदर एक दिन में बारह ऑपरेशन का रिकॉर्ड भी कायम हुआ है एक हजार दो सौ छत्तीस ऑपरेशन और हमारे यहाँ बड़े बड़े अस्पताल पूरे एक महीने के अंदर पचास से ज्यादा ऑपरेशन नहीं करते बड़ी बड़ी बहुत ज्यादा अगर को करें तो सौ ऑपरेशन हो जाता है हालांकि इतनी फैसिलिटीज इतनी सहूलतें इतना कुछ मुयसर है और वहां तो ये कैंप एक जंगल में कायम है अस्पताल भी नहीं है बात करने की असल में यह है कि जिंदगी गुजारने के तरीके हैं दो एक है एहल हृस का तरीका और एक है एल कनात का तरीका हजूर सल्म ने दोनों ही की मिसाल दे दी अपने फरमोदात के अंदर यह फरमाया कि इबन आदम का भी क्या हाल है अगर उसके पास माल से भरी हुई एक वादी हो दूसरी की तलाश करता और अगर दूसरी मिल जाए तो वो तीसरी की तलाश करता है बंदे की आंख को कोई चीज नहीं भर सकती कब्र की मट्टी ही उसको भर सकती दूसरी मिसाल क्या दी नबी करीम वसल्लम ने इर्शाद फरमाया कि अल्लाह तबारक तआला ने मेरे सामने इस बात को पेश किया कि मक्का के तमाम संग्रेजे सोने के बन जाएं मैंने अर्ज किया कि या अल्लाह नहीं मैं चाहता हूं कि एक दिन मैं शेर होकर खाऊं और एक दिन मैं भूखा रहूं जिस दिन शेर होकर खाऊं उस वक्त तेरे सामने मैं आजजी करूं और तेरी तारीफ करूं जिस दिन मैं भूखा रहूं उस दिन भी तेरी हमद करूं और तेरा शुक्र अदा करूं ये दोनों बिल्कुल अलग अलग तरीके हैं है इस इंसान की फितरत तो है लालच या तमा इंसान की फितरत है मजबूरी है कि दुनिया का काम इससे चल नहीं सकता वरना अगर गवाले को लालच ना हो तो एक ही भैंस रखे अपने अपने लिए और अपनी फैमिली के लिए किसान अगर उसको कुछ हेरस ना हो तो वो इतनी फसलें क्यों काश्त करे ये जो फसलें इतनी काश्त होती हैं ये सब्जियां इतनी काश्त होती हैं दूर दूर फल काश्त होते हैं इतने इतने बाग होते हैं ये सब कुछ दरअसल इस दुनिया का निज़ाम चलाने के लिए है मगर बुनियादी बात यह है कि हिरस भी दो तरह की होती है एक होती है किसी हद तक जायज अंदाज में और एक होती है नाजायज और हिरस मजमूम तो अल्लाह तआला हमें हिरस मजमूम से बचाए जो कुछ वो अता करे उस पर कनात उस पर सब्र की तफीक और उस पर शुक्र की तफीक अता फरमाए अहल हरस का काम क्या है जमा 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 और एहल तनात का क्या काम है तकसीम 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 और जमा करने वाले कामयाब नहीं होते तकसीम करने वाले कामयाब होते हैं अल्लाह तबारक तआला मुझे और आपको इन बातों पर तफक्कुर और तदब्बर की तोफीक नसीब फरमाए हमें इतना कुछ अता फरमाए कि हमारी हाजात बहुत अच्छे तरीके से पूरी हों कफायत के दर्जे की रोज़ी नसीब फरमाए हमारे तमाम मामला आसानी के साथ तय होते चले जाएँ और फिर अगर कुछ कमी कर दे तो पर उस पर शिकवे की बजाय शुक्र और सब्र की तोफीकता फ़रमाए अपनी याद की तोफ़ी अता फ़रमाए हम अपनी रहमतों के साय में हमें ज़िंदगी अता फरमाए और अपनी रहमतों के साथ ही हमें इस दुनिया से ले जाए आमीन या है्यो या कैशो